सर मैंने ये देखा है कि लोग परफ्यूम लगाते हैं फिर भी छींकने लगते हैं, इत्र लगाते हैं या अगरबत्ती का धुआं। तो ये इसका तो स्पेक्ट्रम बहुत ब्रॉड है फिर तो एलर्जेंस का। तो अब हमें ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि जो एलर्जी होती है वो सिर्फ लिविंग थिंग से होती है। जो चीज़ जिंदा है वही एलर्जी कर सकती है। जिनका प्रोटीन एक्सट्रैक्ट है वही आपको एलर्जी कर सकती है। बाकी ये जो केमिकल्स हैं, स्ट्रॉन्ग स्मेल्स, जो हमारे परफ्यूम्स हो गए, सीमेंट के पार्टिकल्स, जो वुडन फर्नीचर जैसे जहाँ पे लकड़ी की कटाई चलती है वहाँ पे जो वो उड़ता है, वो सब हमारे लिए एक इरिटेंट है। जिसको अच्छा। पहले से ही एलर्जी की दिक्कतें हैं, उनका जैसे ही उसके साथ एक्सपोजर आता है तो वो ट्रिगर का काम कर जाती है और उसको छींकें आने शुरू हो जाती हैं, क्योंकि उनकी पहले ही बॉडी की सेंसिटिविटी है। तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो एलर्जी होती है वो सिर्फ और सिर्फ लिविंग थिंग्स के साथ में होती है। परफ्यूम हो गया हमारा, उसके बाद में स्ट्रॉन्ग स्मेल्स हो गई हमारी, वो सब चीज़ें जो हैं वो सब इरिटेंट्स हैं। तो जिसको एलर्जी है उसको दिक्कत आएगी, बट अगर किसी को एलर्जी नहीं है और वो भी अगर बहुत तेज इन स्मेल्स को लेता है तो उसको भी नाक के अंदर दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। क्या बॉडी टेम्परेचर भी इसको अफेक्ट करता है कि जैसे आप सो रहे हैं और रात में बारिश हुई या मौसम बदला और आप आपका शरीर अचानक से ठंड के एक्सपोजर में आया या आपने ठंडा पानी पी लिया या आप डायरेक्ट एसी के मौसम नहीं है लेकिन एसी चला रखा था आपने, क्या ये भी ट्रिगर कर सकता है? यस। तो आपको एक और कंडीशन जिसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले हम उसको वेसोमोटर राइनाइटिस कहते थे, आजकल नॉन एलर्जिक राइनाइटिस भी कहते हैं। तो कई लोगों का इसका कहना होता है कि हम सुबह सुबह उठते जैसे हमने फर्श पे पैर रखा हमें छींकें आना शुरू हो गई, या हम आराम से एसी में बैठे हुए थे, हम सब कुछ ठीक चल रहा था, बाहर निकले, धूप में निकले, एकदम से हमें ये छींकें आना शुरू हो गई। ये सब चीज़ें जो होती है, कभी कभी हमारी जो नाक की जो नर्व्स होती हैं वो टेम्परेचर चेंज को सेंसिटिव हो जाती हैं, जिससे स्नीजिंग आ सकती है। जिन लोगों को एलर्जी है उनको भी ये सिम्टम आ सकते हैं, बट जिनको एलर्जी नहीं है ये अलग से एक एंटाइटी भी हो सकती है। तो टेम्परेचर चेंज और ये सब कुछ कभी कभी उसका पार्ट भी हो सकते हैं, बट हाँ जिसको एलर्जी है उसके लिए दोनों कंबाइंड इफेक्ट मिल सकते हैं।